लेकिन इस गाने की आवाज़ पहचानने में 99% लोग फेल हो गए थे। आप भी नहीं पहचान पाओगे कि ये गाना किस सिंगर की आवाज़ में है। तो मैं आपको उस गाने का एक मुखड़ा सुनाऊंगा और आपसे चैलेंज है कि बिना कमेंट पढ़े और बिना गूगल किए कमेंट में बताइए कि इन गाने के सिंगर कौन हैं। तो आइए सुनते हैं इस गाने का मुखड़ा और आप बताइए इनके सिंगर का नाम। दोस्तों, ज्यादातर लोगों को लगा कि ये गाना सिंगर लता, मुकेश और रफ़ी जी की आवाज में है, लेकिन ऐसा नहीं है। तीनों में से किसी की आवाज इस गाने में नहीं है। दोस्तों, ये गाना है फिल्म नसीब का, जिससे अमिताभ, हेमा, शत्रुघ्न और रीना रॉय थे। म्यूजिक डायरेक्टर थे एलपी यानी लक्ष्मीकांत प्यारेलाल। एक्चुअली एलपी की एक खास टीम होती थी और ज़्यादातर गाने वो उनसे गवाते थे। जैसे अमर अकबर एंथनी के सारे गाने में लता, रफ़ी और मुकेश थे। लेकिन जब नसीब का संगीत तैयार हो रहा था तब रफ़ी जी और मुकेश ये दुनिया छोड़ के जा चुके थे। अब किया क्या जाए, तो रास्ता निकाला गया कि आवाज़ वही बट ओरिजिनल नहीं। रफ़ी जी की जगह लिया गया नए सिंगर अनवर को। कोई परदेसी आया परदेश में, जो उनकी ही आवाज में गाने गाने के लिए मशहूर थे। देश बनाया परदेश में। उसी तरह मुकेश की जगह लिया गया कमलेश अवस्थी को, जो मुकेश के गाने पर अपना स्टेज शो किया करते थे। जाने कहाँ गए वो दिन, कहते थे तेरी राह में। अब आते हैं लता जी की आवाज पर। तो पुराने जो फिल्मी रसिया है वो जानती हैं कि लता जी से एकदम किसी की आवाज मिलती थी तो वो थी सिंगर सुमन कल्याणपुर। और सुमन कल्याणपुर ने बहुत सारे फिल्मी गाने भी गाए थे। तो ये था किस्सा इस गाने का। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को फॉलो कर लेना और हाँ, अपने दोस्तों से शेयर करना और लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू।